बीचेस या माउंटेन्स, ये डिबेट तो सदियों से चली आ रही है। क्यों ना इस बार दोनों साथ में ट्राई करें। हेलो अनट्रैवलर्स, आई एम अभिषेक, अ बिजनेस स्ट्रेटजी मैनेजर टर्न ट्रैवल फिल्म मेकर। और अगर आप तैयार हैं तो चलते हैं फिर। केरला का नाम लेते हैं तो सबसे पहले क्या ध्यान में आता है? बैक वाटर्स, हाउस बोट्स, टी प्लांटेशंस, हाइसेस वगैरह वगैरह वगैरह। वैसे तो एक 500 किलोमीटर लंबी कोस्टलाइन भी है, बट बीचेस की वो हिप्पी वाइब्स, कॉन्टिनेंटल फूड और लेड बैक कल्चर तो सिर्फ गोवा में मिलता है, राइट? इसका मतलब है कि या तो वर्कला का नाम नहीं सुना है या फिर अभी तक जाना नहीं हुआ है। त्रिवेंद्रम से 50 किलोमीटर नॉर्थ और कोचीन से 150 किलोमीटर साउथ, वर्कला इज वन ऑफ द मोस्ट यूनिक प्लेसेस इन केरला। इट्स स्पेशलिटी बीइंग दैट इट्स द ओनली क्लिफ बीच इन केरला। जस्ट पिक्चर अ लॉन्ग रस्टिक बीच सराउंडेड बाय रेड रॉक क्लिफ्स ओवर अ कामिंग ब्लू सी। बस ऐसा सोचो कि आप खड़े हो पहाड़ों के ऊपर और पहाड़ों के नीचे समंदर। वर्कला की हिस्ट्री के अराउंड काफी सारे फोकलोर है। कोई कहता है किसी राजा ने यहाँ पे एक मंदिर बनवाया अपने पापों को धोने के लिए। एंड समवेयर एल्स आई रेड दैट अ सेंट सेंट अ फ्यू ऑफ हिज फॉलोअर्स टू अटोन फॉर देयर सिंस। यहाँ के सबसे पॉपुलर और 2000 साल पुराने मंदिर का नाम है जनार्दन टेम्पल और मेन वर्कला बीच का नाम है पापा नासम। अब पुराने पापों का नाश हो या नहीं, बट इतनी रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऐसी सीरीन जगह को गंदा करके नए पाप मत करना। Close to India's southern tip, Varkala is easily accessible through Trivandrum, Kochi and Bangalore. Even though it has its own station, but most of the trains don't stop there. So the nearest major railway station as well as the airport is in Trivandrum only. Yahan se Varkala around 1.5 se 1.5 ghanta dur hai and the taxi will charge 1500. Varkala teen parts mein bata hua hai: North Cliff, South Cliff and the main town center. While most of the locals stay in the town, the tourists prefer the North Cliff. और यहाँ आपको हर बजट में अकोमोडेशन मिलेंगी। हॉस्टल्स, गेस्ट हाउसेस, होटल्स, रिजॉर्ट्स 500 से 10,000 पर नाइट, और वो भी इतने ऑप्शंस की चूज करना मुश्किल हो जाए। अपने एक्सपीरियंस और अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से आई हैड 3 थिंग्स इन माइंड: अ सी फेसिंग प्रॉपर्टी, अवे फ्रॉम द बिजी नॉर्थ क्लिफ बट नॉट टू फार, एंड रूम्स कॉस्टिंग नॉट मोर देन 3,000 पर नाइट। एंड गेस वॉट, कुछ भी नहीं मिला। Either the places I liked were full or they were in the busy mainstream location. But Abhishek Ved haar maanne walon mein se nahi hai. 4 din ki extensive search ke baad finally a miracle happened. And thanks to Google Baba, I found Miracle by the Bay. Naam sunte hi mujhe laga ki this place is so meant to be. A small boutique property around 2 kilometers from the North Cliff on the less frequented Odayam Beach. Tucked away in a serene location with the sea just outside the doors, this place was exactly what the doctor ordered. मुझे लगता है घर हो या होटल, it's a reflection of the one who owns it. In case of Miracle by the Bay, the best thing was that it was personally managed by the owner Sunil Sharma, an ex-Navy officer who leaves no stone unturned to make your stay comfortable. Time मिले तो sit with him and listen to his inspiring story. The other two properties that I would recommend are Madathil Cottages, again on Odayam Beach, and Pura Vida on the South Cliff. Both of these are at tranquil locations with the sound of waves continuously accompanying you. Miracle by the Bay to North Cliff just takes 10 minutes by auto rickshaw. Ya fir hamari tarah lamba rasta lena ho to you can walk along the shore passing through palm fringe coastline homes. Basically, North Cliff is a kilometer-long promenade that's filled with vibrant cafes, hotels, souvenir shops, and Ayurveda centers, all of which face the Arabian Sea. Cliff ke kuch parts mein to I felt like a foreigner when I found Westerners shopping for daily groceries, running their own cafes, and most of all, just being at home. The place, even though is quite popular with both tourists and locals, still had a relaxed vibe to it.
हम लोग सोच के तो गए थे कि दैट वील विजिट मल्टीपल कैफेज टू गेट अ डिफरेंट व्यू ऑफ द सनसेट एवरी इवनिंग एंड ट्राई आउट डिफरेंट डेलिकसीज एवरी डे. बट वी एंडेड अप स्पेंडिंग मोस्ट ऑफ आर इवनिंग्स एट ईदर कॉफी टेम्पल दैट क्लेम्स टू सर्व द बेस्ट कॉफी इन टाउन और कैफे डेल मार फॉर पिज्जा एंड सी फूड. If you wish to enjoy the same setting from a secluded little spot, then I'll recommend Cliff Stories. This relatively new hotel, built on top of the South Cliff, has a small outdoor cafe that serves not just one of the best, but the best pineapple pancakes. और यहाँ पेड़ों की छाव में बैठ के सामने ऐसा spectacular view दिखता है कि you can just keep soaking it all in the entire day. बैक टू बैक दो दिन तक विदेशी खाना खाने के बाद कहीं ना कहीं मेरे अंदर का देसी जाग उठा. नहीं नहीं, मुझे पूरी छोले या पराठों की नहीं बल्कि ऑथेंटिक केरला थाली की क्रेविंग होने लगी. एंड क्वाइट सरप्राइजिंगली आई कुडंट फाइंड अ टिपिकल केरला स्टाइल होल इन द वॉल रेस्टोरेंट. दैट्स व्हेन आवर होस्ट सुनील केम टू आवर रेस्क्यू और उन्होंने रेकमेंड किया सुप्रभातम, एन ऑथेंटिक देसी केरला मेस. अब केरला आके सांबर राइस पापड़ और पायसम नहीं खाया तो क्या ही किया. क्लिफ से थोड़ा दूर है बट इट्स डेफिनेटली वर्थ अ विजिट फॉर फ्रेश केरला स्टाइल फूड एंड दैट टू एट चीप प्राइसेस. जब मैंने वर्कला पे रिसर्च करनी शुरू की तो वेरी क्विकली आई रियलाइज दैट मोर देन टिकिंग प्लेसेस ऑफ द लिस्ट इट्स अ प्लेस टू गो विद द फ्लो. एवरी डे द सन रेज फिल्टर्ड थ्रू द कैनोपी ऑफ पाम ट्रीज यूज्ड टू वेक मी अप और अपने कॉटेज से बाहर आते ही नीला समंदर मानो आपको गुड मॉर्निंग विश करने के लिए एकदम तैयार बैठा हो. फॉर मी द डेज यूज्ड टू स्टार्ट विद अ लेजर वॉक. इमेजिन वॉकिंग ऑन अ क्लिफ नेक्स्ट टू द सी विद अ विंड ब्लोइंग अगेंस्ट योर फेस. एकदम बॉब डिलन वाली फील आ जाती है. सच वॉक्स आर आइडियल टू गेट अ पीक इनटू द कोस्टल लाइफ. अगर आपको अपनी लाइफ या जॉब टफ लगती हो तो कभी एक सुबह कुछ फिशरमैन के साथ गुजारना. उनकी हिम्मत और स्पिरिट देख के शायद अपनी लाइफ आसान लगने लगे. द एंटायर पाथवे पासेस थ्रू स्मॉल बीचेस, कोस्टल होम्स, अ कपल ऑफ स्टनिंग वाइट मॉस एंड देन फाइनली लीड्स यू टू कपिल बीच. अब ये कोई ऑर्डिनरी जगह नहीं है बिकॉज इट्स नॉट एवरी डे दैट वी गेट टू सी द कॉन्फ्लुएंस ऑफ सी एंड बैक वाटर्स. द बेस्ट वे टू एक्सप्लोर दिस एंड प्लेसेज नियर बाय इज टू हायर अ टू व्हीलर एंड राइड ऑन दीज पिक्चरेस्क रोड्स. एक्टिवाज बहुत आसानी से मिल जाती हैं 300 से 400 रुपये पर डे. एंड इवन दो ऑटो रिक्शाज आर अवेलेबल बट टू व्हीलर का कम्फर्ट और फ्रीडम अपना ही है. इफ यू आर अ वाटर बेबी देन सर्फिंग इज डेफिनेटली अ मस्ट ट्राई. एस्पेशली साउथ क्लिफ इज कंसिडर्ड टू बी अ सर्फर्स पैराडाइज एंड हियर सर्फिंग इज डन 8 out of 12 मंथ्स इन अ ईयर. सोल एंड सर्फ को वर्कला का बेस्ट सर्फ स्कूल माना जाता है एंड आई एम टोल्ड दैट दे हैव इंटरनेशनली ट्रेन्ड इंस्ट्रक्टर्स एंड कंफर्टेबल अकोमोडेशन फॉर बोथ इंडिविजुअल्स एंड ग्रुप्स. केरला की बाकी सभी टूरिस्ट डेस्टिनेशन की तरह वर्कला में भी योगा और आयुर्वेदा सेंटर्स की भरमार है. वी ट्राइड अ रिलैक्सिंग बॉडी मसाज एट आयुर सोल द टॉप रेटेड सेंटर एज पर ट्रिप एडवाइजर. बट फ्रेंकली बताऊं तो इट वॉजंट एक्स्ट्राऑर्डिनरी. I'm not saying it was bad, लेकिन कुछ ऐसा खास भी नहीं था. अगर आपने कहीं और ट्राई किया है तो डू लेट मी नो इन द कॉमेंट्स हाउ वॉज योर एक्सपीरियंस. मेरे लिए दिस ट्रिप वॉज ऑल अबाउट वेकिंग अप टू द साउंड ऑफ वेव्स, वॉकिंग ऑन रैंडम ट्रेल्स एंड वर्किंग रिमोटली फ्रॉम कैफेज. एंड वर्कला प्रूव टू बी द परफेक्ट ब्लेंड ऑफ रस्टिक ट्रैंक्विलिटी एंड मटीरियल कम्फर्ट्स. और वो कहते हैं ना, टोज इन द सैंड, वेव्स रोलिंग इन एंड फीलिंग द ब्रीज. Smell the sea and be at ease. On that note, main chalta hoon, but with a promise to be back next week with more such journeys, destinations and stories. Tab tak ke liye, be kind, be thankful and be happy.